ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੀ ਜਾਣ ਪਾਣਾ ਮੈਟਰ ਦੀ تعلیم ਤੋਂ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਾਲਜ ਦੀ ਵੱਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੋਲ ਮੈਂ ਕੋਟਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ 16 ਸਾਲ ਸਿੰਧ ਵਿੱਚ ਗਿਆ 4 ਸਾਲ ਇਵੇਂ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਬਾਬਡਾ ਪੀਟੀਸੀਐਲ ਐਨਟੀਸੀ ਇਸਲਾਮਿਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਇਹ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਦਰ ਕਰੇ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸਾਂ ਇਕੱਠੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਸਾਂ ਨਰਸਰੀ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੂਟੇ ਲੈ ਨੇ ਰੱਖ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੇਜ ਨਾਲ ਕਲਮਾਂ ਨਾਲ ਪੰਜ ਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੂਟੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਥੀ ਤੇ ਵੱਲ ਅਸਾਂ ਬਾਗ ਚਲਾ ਰਹੇ ਜਿਸੇ ਤੁਸਾਂ ਅਸਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸੂ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਓ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੱਥੇ ਨਰਸਰੀ ਦਾ ਕਿਆਮ ਸੀ ਸਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਨਰਸਰੀ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਗਈ ਆਈ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਬਣੇ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਜਿਹੜੀ ਬਣੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕਿਛਾਈ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਦੀ ਨੀਂਹ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਅਸਾਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਆਉਣ ਦਾ ਕੁਝ ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਅਤੇ ਹੀ ਜਾਣ ਨਾਲ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗਹਿਰਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਹੀ ਜਾਣ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਗਹਿਰਾ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਆ ਗਏ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਸਰਾਇਕੀ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਹੜੇ ਹਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਔਖਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਸਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਰਾਕੀ ਕੁੱਟ ਸਕਦੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਖੈਰ ਉਰਦੂ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸੇ ਉਰਦੂ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪ ਹੈ ਆਪਨੇ ਚਲੇ ਪਲੀਜ਼ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਈਡ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਸਰ ਤੋ ਪੁੱਤਰੋ ਗੱਲ ਇਹ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰੇ ਸੋ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੁਨਰ ਸਿੱਖੋ ਇੱਕ ਹੁਨਰ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਬੂਟੇ ਕਿਵੇਂ ਲਵੀਂਦੇ ਨੇ ਬਿੱਜ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦੇ ਉਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੂਟਾ ਵੱਡਾ ਥੀ ਵੰਜੇ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਪੈਣਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੂਟਾ ਵੱਡਾ ਥੀਂਦੇ ਉਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਬਿੱਜ ਲਵੀਂਦੇ ਉਹਦੇ ਥੈਲੀ 'ਚ ਪਲਾਸਟਿਕ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਵੱਡਾ ਥੀਂਦੇ ਉਹ ਮੁੰਤਕਿਲ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਲ ਵੱਡੀ ਥੈਲੀ 'ਚ ਪੈਂਦੇ ਵੱਲ ਵੱਡੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਪੈਂਦੇ ਵੱਲ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਲਾਉਂਦੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸ਼ੇ ਤੋਂ ਕੁਛ ਖੇਸ ਹੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਆਬਾਦ ਕਰੇ ਸੋ ਸਾਰੇ ਰਕਬੇ ਕੋ ਇੱਦਾਂ ਮਰਬਾ ਦਰੇ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਬਹੁਗੇ ਇਹ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਬ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਲਾਂ ਕੋ ਦਾਵੀਂ ਜਮਾਤ ਪਾਸ ਕਰਨ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਡਾਹ ਕੰਮ ਆਉਂਦੇ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦਾ ਹੋਵੇ ਲੱਕੜ ਦਾ ਹੋਵੇ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾਈ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੂਹ ਕਰੇਂਦਾ ਉਹ ਕੰਮ ਉਹ ਕਰੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰੀ ਕਰੇ ਨਰਸਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰੇ ਬੂਟਿਆਂ ਦਾ ਖਰੀਦ ਫਰੋਕ ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਦਾਵੀਂ ਜਮਾਤ ਨੂੰ ਬੈਦ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਦੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜਾ ਥੀ ਵੰਜੇ ਖੁਦ ਕੋ ਸੰਭਾਲ ਕਿਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਬਣਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਆ ਗਏ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ ਦੀਨ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਵੀ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਸੋ ਦੁਨਿਆਵੀ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਸਬ ਹਲਾਲ ਇੱਕ ਆਦਨ ਅਸਾਂ ਰੋਜ਼ੀ ਕਿਵੇਂ ਰੋਟੀ ਰੋਜ਼ੀ ਕਿਵੇਂ ਕਮਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜਾਣਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੇ ਮਰਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਮਾਹਰੀਨ ਆਦਨ ਕਿ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹੱਦ ਕਿਨੂੰ ਹੱਦ 25 ਸਾਲ ਦਾ ਥੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਾਰੀ ਸ਼ਹੀ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਫਿਕਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਵੀ ਰੋਟੀ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਣੀ ਹੈ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਵੀ ਆਦਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਘਰ ਗੱਡੀ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਬਾਲਾਂ ਦੀ ਫੀਸਾਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤਰੱਠਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਇਹ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰੇ ਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇ ਸਾਂ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਜੋ ਵੀ ਹੁਨਰ ਸਿੱਖੋ ਹੁਨਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਮਾਨ ਇਸਲਾਮ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਖਤਸਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਅਸਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਤੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਸਲਾਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਜਾਂ ਕੋ ਛੋੜ ਦਿਓ ਚਲੇ ਵਨੋ ਹਰ ਕੋਈ ਥਾਂ ਫੋਤ ਥੀ ਮੈਨ ਕਿਤੇ ਆਏ ਇਹਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋ ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਬਈ ਕਾਮਯਾਬੀ ਇਹ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਕਸਦ ਕਿਤੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਗਏ ਉਹ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਅੱਛਾ ਵੱਲ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਇਹ ਮਕਸਦ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰੇ ਸੀ ਇਹ ਬਾਲ ਜਿਹੜਾ ਥੀ ਸਕਦੇ ਇੰਕੂ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਬਾਲ ਥੀ ਸਕਦੇ ਇੰਕੂ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਬਾਲ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਲੱਕੜ ਦੇ ਕੰਮ 'ਚ ਥੀ ਸਕਦੇ ਕੰਮ ਉਹ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਅੱਛਾ ਉਹ ਆਦਮ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ੌਕ ਅਤੇ ਜਿਹਦਾ ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਜ਼ਰੀਆ ਇੱਕ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਰਹਿਣ ਇਨਸਾਨ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਵੱਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਾਉਂਦਾ ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਮੁਸੀਬਤ ਲੱਗੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦਾ ਵੱਲ ਉਧਾਰ ਉਧਾਰ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਇਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਅੱਛਾ ਸਰ ਇਨ ਕਲਾਸਾਂ ਵੀ ਹੋਤੀ ਜੀ ਜੀ ਅਬ ਇਨਕਾ ਸਾਰਾ ਇਨਕਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖੇ ਇਨਕੀ ਇਹ ਉਰਦੂ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਇਨਕੀ ਦਿਖਾਏ ਇਹ ਦੇਖੇ ਇਹ ਅਲਕੁਰਾਨ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਜਾਮੇਦਾਰ ਅਲਕੁਰਾਨ ਕਾ ਬਨਾ ਹੁਆ ਨਿਸਾਬ ਹੈ
तो इस तरीके से देख रहे हैं, ये इस तरीके से बनाया हुआ है कि ताकि बच्चे हमारे पास जो है ना मुख्तलिफ एज के होते हैं, ये नर्सरी से अलीबाग शुरू होता है और सारी जमातों को प्राइमरी तक के सारी चीज़ों को इन्होंने इसमें डिज़ाइन कर दिया सिक्स तक ना, तो ताकि ना एक बच्चा जो है ना वो एक उर्दू की किताब पढ़ेगा तो समझे कि उसने 5 साल का उसने सारा मुकम्मल पढ़ लिया। तो इस तरीके से अपनी कापी दिखाओ बेटा। अच्छा जैसे कापी है देखें, अभी किसी बच्चे की कापी है, इस तरीके से हर बच्चे की जो है ना हैंड राइटिंग, उर्दू है, इंग्लिश है, रियाजी है, साइंस है, तो ये चार मजामीन जो है ना ये लाजमी हैं बच्चों के लिए, ताकि ये कुरान पाक पढ़ें, कुरान पाक पढ़ने के साथ साथ इनकी इंग्लिश अच्छी हो, इनकी उर्दू अच्छी हो, इनकी रियाजी अच्छी हो, इनकी साइंस अच्छी हो, और उसके साथ साथ ये बच्चे जो है ना कि मुस्तकबिल में जब हिफ्ज के बाद बाहर निकलें तो इनके ये माशरे के कारामद शहरी बन सकें, बाइज़्ज़त रोज़गार इनको हर तरीके से हासिल हो सके। और जिस इदारे में यहाँ हैं, यहाँ पर इनको हम बच्चे से कहते हैं कि सर इसमें ऐसा है कि कोई अपने मर्ज़ी से मुर्गी पालना चाहता है, कोई खरगोश पालना चाहता है, किसी जानवर को पालना चाहता है, कोई परिंदा पालना चाहता है, वो अपने शौक़ से पाले और उसको उसको समझे, ताकि किसी भी ब्रीड को ये लेके चलेंगे तो वही आजकल माशरे में वही इनका सोर्स ऑफ इनकम बन जाएगा, वही ब्रीड इनकी सोर्स ऑफ इनकम बन जाएगी। सर साहब अपना तारुफ ही करें, नाम बताएं। ये इदारा है, ये गांव में ये 96 RB फजलाबाद, फैसलाबाद में ये है, ये शाहकोट बंगला रोड के ऊपर ये इदारा है, इसका नाम है महद उस्मान यासीन। यहाँ पर ये करिसा पढ़ाते हैं कारी दिलशाद साहब, और इस तरीके से यहाँ पर जो हमारे मास्टर साहब हैं मास्टर हुज़ैफ़ा साहब, और इस तरीके से हाफिज़ शाकिर साहब तो इंटर्नशिप में हैं, कारी उस्मान साहब, कारी खलील साहब, और इस तरीके से कारी मुजम्मिल साहब, ये जितने हजरात हैं ये तीन हजरात इंटर्नशिप में हैं अभी। तो अभी ये बच्चे जो हैं ना ये अभी कुछ बच्चे जो हैं वो अभी इब्तिदा में हैं, कुछ अभी मुकम्मल करने के करीब हैं, तो मैं आपको एक दो बच्चों के ना आपको तजवीज़ सुनाता हूँ कि पाकिस्तान में ऐसी तजवीज़ किसी की भी नहीं है। الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। ये आपने देखा कि सबका पढ़ने का स्टाइल एक है, इसको बोलते हैं पानीपत। ये इंडिया पानीपत से है, और इसके साथ के पाकिस्तान में 360 इदारे ऐसे हैं जो एक ही तरह में पढ़ते हैं, और कुरान पाक इतना मजबूत याद होता है कहीं गलती का तसव्वुर भी नहीं होता। तो इन बच्चों को कुरान पाक के साथ साथ प्राइमरी की मिडिल की तैयारी करवाई जाती है। ये जो इदारा है इसमें ये 13.25 एकड़ पर रकबे पर वाक़ है, इसके अंदर ही यहाँ पर खाना पकाना रहना, हॉस्टल भी यहाँ पर है, और मेस भी अंदर ही है, एजुकेशन सेंटर भी अंदर ही है, फिर इनके प्रैक्टिकल जितने भी हैं वो भी सारे यहीं पर हैं। प्रैक्टिकल के जितने भी इनके मौके हैं, हाँ वो एग्रीकल्चर के हवाले से प्रैक्टिकल हों, हाँ वो इस तरीके से ये कैटल फार्मिंग के हवाले से हों, इस तरीके से बर्ड फार्मिंग के हवाले से हों, और जितने भी ख़ास तौर पे एग्रीकल्चर के डिफरेंट जो हैं और स्पीशीज़ के हवाले से भी इनको सारी नॉलेज दी जाए, ताकि ये एक माशरे के कारामद शहरी बन सकें। जी अच्छा, मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा आपकी बात को कि बच्चों को हम पिकनिक सिखाएं, पायदार कुदरती निज़ाम काज करें, ये इंतहाई ज़रूरी है। इस एज में ये सीखेंगे, ये अब ये मुस्तकबिल है, ये हमारा पाकिस्तान है, हम अपना टाइम गुजार चुके हैं, इन्होंने इस चीज़ को आगे बढ़ाना है। अल्लाह को भी ताकतवर मुसलमान पसंद है, ये बच्चे अच्छी चीज़ उगाएँ, सेहतमंद सेहतमंद चीज़ खाएँ, सेहतमंद एक चीज़ लोगों को खिलाएँ।
तो इंशाल्लाह देसी गंदम ही लाएंगे यहाँ पे उगाएंगे, तो उसकी रोटी पका के इनको खिलाई जाए। तो एक हमारी ये कोशिशें होती हैं कि पिकनिक का नारा हर जगह हमने लगाना है, बच्चों को बताना है कि ज़रात में बुराइयाँ कौन सी हैं, जहरें जो होती हैं स्प्रे वगैरह उनसे बचना है, क्योंकि इस एज में इनको बताने की ज़रूरत था कि बड़े होके इनके जहन में हो के कभी बताया गया था। मैं ऐसा रहा कि दसा देना असा जरा अज कुछ खाने बदे ना उनके जहरा होने स्प्रे होने ये साकू तो पता कोई डसे ना कहनी ना ही मेरे ना वाल देन तो डसे ने ना उस्ताद डसे ने ना जिन को पता हो सी डसे से ना। मेरा बड़ा सारे लोग काम यही वे जो भाई इंसाना को असा बचा गिनू जहरा गिनू अज जमीन मुर्दा थी वो दिए जेडे फसल है जहरी लेन तो इंसान बीमार थे पे हस्पताल पहुँच गए गुर्दे खराब है जिगर खराब है शुगर थी वी है तो इन सारे को बचन का तरीका ये है जो भी असा चंकी शह खाऊ मा सारे जड़े वे ना अंग्रेजी चाहते ब्लैसड पीपल ये तुसा सारे अल्लाह अल्लाह की रहमत ही वे तुसा सही जात आए वे तुसा दीन का इलम भी हासिल करने पे दुनिया का भी तो दुनिया के इलम में ये शामिल है जो भी अच्छी शह उगानी किमें है तो बिया खुआन की जरूरत भी है उस शह। इसी तरीके से सर ऐसा है कि ये जो इदारा है ये ब्रांच है जामिया दारुल कुरान की, और जामिया दारुल कुरान की पाकिस्तान भर में 360 ब्रांचें हैं, और वो ये फैसलाबाद अकब करीसन टेक्सटाइल मिल सरगोदा रोड पर वाक़ है। 6000 बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं सर, सुबह दोपहर शाम वो यहाँ पर खाना खाते हैं रहते हैं, और साइंस के एक्सपेरिमेंट कुरान पर कुरानिक एक्सपेरिमेंट सारे होते हैं। बच्चे को जब वहाँ पे 16 साल की तालीम मुकम्मल करने के बाद जब मुकम्मल फारिग किया जाता है तो अंदाज़ा करें कि मुआशरे का वो कारामद शहरी होता है। अब अंदाज़ा करें कि इन बच्चों से किसी किस्म की कोई फीस ली जाती है आपसे? नहीं। हाँ जी, और किसी किस्म का कोई पैसा लेते हैं आपसे? नहीं। खाना मुफ्त है जी। रिहाइश मुफ्त है जी। सुबह खाने में पराठे मिलते हैं जी। दोपहर में गोश्त मिलता है आपको जी। शाम में आपको चने या दाल चलें, बहुत अच्छा है इनका जी, खाने का बहुत ही अच्छा है, अच्छा इंतज़ाम है, रहने का अच्छा इंतज़ाम है। आपको कपड़े जो हैं वो इदारे की तरफ से मिलते हैं जी। आपको टोपियां इदारे की तरफ से मिली जी। आपको गर्म कोट इदारे की तरफ से मिले जी। ये जो जर्सियां आपने पहनी हुई ये भी मदरसे ने दी हैं आपको, इदारे ने दी हैं, यानी कि हर चीज़ सर इदारा दे रहा है। तो इदारे की मोहब्बत के लिए दुआ भी करें ताकि इसमें तामीर तरक्की हो। तो बीवी दस यस सर कंटिन्यू। नहीं मैं तो वैसे बच्चों से पूछ रहा था जी जी, ये रिकॉर्ड नहीं करेंगे। सो बीवी दस, तो बस अब ये कि एंडिंग मोड में हैं हम, और यहाँ पर जो आपके सामने सूरत हाल है, बच्चों के लिए वाटर फिल्टर प्लांट लगा हुआ है ताकि ये साफ़ सुथरा अच्छा पानी पी सकें और किसी किस्म का इनको कोई बीमारी अटैक ना कर सके। बस रब्बुल आलमीन से यही दुआ है, दरख्वास्त है कि इन बच्चों की और इनके साथ मोहब्बत करने वाले सब लोगों की रब्बुल आलमीन हिफाजत फरमाए, इज़्ज़त अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन।